का। अब वक्त है कुछ कर दिखाने का। तेरी जिंदगी में कोई तुझे उठाने नहीं आएगा, कोई तुझे आगे बढ़ाने नहीं आएगा, कोई तेरा हाथ पकड़कर तुझे सफलता की सीढ़ी तक नहीं ले जाएगा। तू यहां अकेला आया था और अगर आज रो रहा है तो अकेला ही रो रहा है। ये दुनिया सिर्फ विजेताओं को पहचानती है, हारने वालों को नहीं। तू सोचता है कि कोई तुझे समझेगा, कोई तेरी परेशानियों को महसूस करेगा, कोई तुझे बिना मेहनत के सफलता दे देगा। भूल जा, इस दुनिया में कोई तेरा इंतजार